Hi everyone, I received party wear earrings from Star Jewels. So let's unbox this. Wow, I love the purple box. So इसमें आता है थैंक यू कार्ड and lots of earrings. So let's try out this. तो हिंदी में प्यार के कितने अक्षर बोल दो मेरी खातिर, प्यार के दो ही अक्षर, जीत का मंत्र है, take it easy policy, 4 दिन की चांदनी, ये जवानी फैंटेसी। So I love the design and इनकी क्वालिटी ना बहुत ज़्यादा अच्छी है। अभी आपको इनकी वेबसाइट पे अप टू 60% का डिस्काउंट आराम से मिल जाएगा, विच इज़ अ ग्रेट डील। एंड आपको इनमें से कौन सा डिज़ाइन सबसे ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बाय।